आखिर इन बर्ड्स के बच्चे हो गए कितने बड़े। जी हाँ दोस्तों, आज मैं अपनी कॉलोनी में बर्ड फूड देने के लिए जैसे ही यहाँ पर आया, ये एग फूड को मैं मिलाकर यहाँ पर मिक्स कर ही रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना ये सामने रखे हुए पिंजरे में जो बच्चे निकल आए थे उन्हें चेक किया जाए कितने बड़े हो चुके हैं दोस्तों, और अंडे वगैरह इनके फूटे हैं कि नहीं। तो मैंने सबसे पहले तो अपने जो बाहर वाले कॉलोनी वाले बर्ड हैं उनको ये एग फूड खाने को दिया। इनको एग फूड खाता देख दोस्तों मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है। बड़े ज़बरदस्त क्वालिटी की इनकी हेल्थ भी होती है इस एग फूड को खाने के बाद, और कहीं ना कहीं हमारे जो बर्ड हैं वो हेल्दी भी होते हैं और बहुत अच्छी ब्रीडिंग करते हैं दोस्तों। इनके बच्चे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी निकलते हैं। तो चलिए